की तमीर के साथ गुलजार जिगर साहब से गुजारिश कर रहा हूं कि वक्त रुखसत कहीं तारे कहीं जुगनू आए, वक्त रुखसत कहीं तारे कहीं जुगनू आए, हार पहनाने मुझे फूल से बाजू आए, बस गई है मेरे एहसास में ये कैसी महक, कोई खुशबू में लगाऊं तेरी खुशबू आए। मैं बड़ी अदब एहतराम से गुजारिश कर रहा हूं कि जनाब गुलजार जिगर साहब जो शुरू से ही राब्ते का काम कर रहे हैं वो अपने अशार से भी हमें। बहुत बहुत शुक्रिया हुजूर। असल में मैं आपको आमिर भाई के कलाम के कुछ पस मंजर में दो चार बात जरूरी है कि नौजवान बच्चे अपनी उम्र और वक्त के एतबार से तकाज़ों को महसूस करते हुए कुछ ऐसे अशार भी कह लेते हैं, वरना सच तो ये है कि शायर का जो शऊर होता है, शायर की जो फिक्र होती है, वो इंसान की आगाज जिंदगी से लेकर और अंजाम जिंदगी तक की जो मनाजिर हैं, जो दास्तान हैं, वो उनको बयान करने का सलीका भी जानता है और हुनर भी। आइए चेयरमैन साहब दो चार अशार सुन लीजिए। लेकिन इसमें एक सच्चाई है कि सिम बदले जा रहे हैं आपके। हाँ, सिम जब चेहरे बदले जा सकते हैं तो सिम की क्या मजाल है। कि हो जाएगा चेहरा नूरानी और दिल में चमक आ जाएगी, हो जाएगा चेहरा नूरानी और दिल में चमक आ जाएगी, तुम रोज कलामे पाक पढ़ो सांसों में महक आ जाएगी। हो जाएगा चेहरा नूरानी और दिल में चमक आ जाएगी, तुम रोज कलामे पाक पढ़ो सांसों में महक आ जाएगी, और कदमों में ये दुनिया खम होगी, खिदमत को सिकंदर आएंगे। क्या कहना भाई? संदीप भाई और सातिश भाई, आस्था भाई, कदमों में ये दुनिया खम होगी, खिदमत को सिकंदर आएंगे, जिस दिन भी तुम्हारे लहजे में वलियों की झलक आ जाएगी। हो जाएगा चेहरा नूरानी और दिल में चमक आ जाएगी, तुम रोज कलामे पाक पढ़ो सांसों में महक आ जाएगी, कदमों में ये दुनिया कम होगी, खिदमत को सिकंदर आएंगे, जिस दिन भी तुम्हारे लहजे में वलियों की झलक आ जाएगी, और जो शान रही है मोमिन की उस शान को कायम रखना है। जो शान रही है मोमिन की उस शान को कायम रखना है, तुम जिक्र इलाही करते रहो जुमलों में खनक आ जाएगी। जो शान रही है मोमिन की उस शान को कायम रखना है, तुम जिक्र इलाही करते रहो जुमलों में खनक आ जाएगी। अब छोड़ दो लालच दुनिया का और फिक्र क़यामत भी कर लो। अब छोड़ दो लालच दुनिया का और फिक्र क़यामत भी कर लो, गफलत से अगर जीते ही रहे ईमान में लचक आ जाएगी। गफलत से अगर जीते ही रहे, गफलत से अगर जीते ही रहे ईमान में लचक आ जाएगी, और मस्जिद से सदाएं जब आए सजदों के लिए तुम चल लेना। मस्जिद से सदाएं जब आए सजदों के लिए तुम चल लेना, इस हुस्ने अमल से माथे पर नूरानी चमक आ जाएगी। हुस्ने अमल से माथे पर नूरानी चमक आ जाएगी। चलिए और दो चार शेर दूसरे अंदाज के समझन भाई और सभी हजरात। जी वो तकब्बुर हो गया। अच्छा एक मिनट, दो तीन शेर और सुना। तक बहुत रंगीन सी कभी जमा नहीं है। क्या आपको माशाल्लाह भाई आज भी रंगीन ही है। तकब्बुर हो गया उसको सुना। हाँ देखिए, शायरी तो लबो रुखसार जुल्फ गिरा गीर से भी मंसूब और वाबस्ता है, लेकिन कुछ शायरी ऐसी भी होती है जिसका ताल्लुक जमीन से होता है, जिंदगी की सच्चाइयों से होता है। तो आइए चंद अशार सुन लीजिए कि कभी हल्की हवा मजबूत डाली तोड़ देती है। क्या कहना है? कभी हल्की हवा मजबूत डाली तोड़ देती है, कमर जैसे जवानी की गरीबी तोड़ देती है। जिगर साहब बहुत अच्छा है। बहुत बहुत शुक्रिया।
कभी हल्की हवा मजबूत डाली तोड़ देती है, कमर जैसे जवानी की गरीबी तोड़ देती है, और मुकद्दर से पहुंचता है कोई ओजे सुरैया पर। मुकद्दर से पहुंचता है कोई इतनी बुलंदी पर, किसी को जिंदगी में बदनसीबी तोड़ मुकद्दर से पहुंचता है कोई इतनी बुलंदी पर, किसी को जिंदगी में बदनसीबी तोड़ देती है। और वो बूढ़ा बाप जो बेटे को बेसाखी समझता था, मेरा शेर और माशरे की सच्चाई, वो बूढ़ा बाप जो बेटे को बेसाखी समझता था, बहू इस दौर की आकर वो लाठी तोड़ देती है। वो बूढ़ा बाप जो बेटे को बेसाखी समझता था, बहू इस दौर की आकर वो लाठी तोड़ देती है। और है मुफलिस बाप को कब तक अना महफूज रखेगा, है मुफलिस बाप को कब तक अना महफूज रखेगा, जवां हो जाए जब घर में तो बेटी तोड़ देगा। है मुफलिस बाप को कब तक अना महफूज रखेगा, जवां हो जाए जब घर में तो बेटी तोड़ देती है। और बहादुर बाप के मजबूत से मजबूत कांधों को, बहादुर बाप के मजबूत से मजबूत कांधों को गुजर जाए जवां बेटा तो अर्थी तोड़ देती है। बहादुर बाप के मजबूत से मजबूत कांधों को गुजर जाए जवां बेटा तो अर्थी तोड़ देती है। और यही है शीशाए इज्जत, इसे रखना हिफाजत से। यही है शीशाए इज्जत, इसे रखना हिफाजत से। इसे लालच की एक हल्की सी चुटकी तोड़ देती है। यही है शीशाए इज्जत, इसे रखना हिफाजत से। इसे लालच की एक हल्की सी चुटकी तोड़ देती है। और बहुत सौ को बुराई भी यहाँ पर कुछ नहीं कहती, बहुत सौ को बुराई भी यहाँ पर कुछ नहीं कहती। बहुत ऐसे भी हैं जिनको भलाई तोड़ देती है, बहुत ऐसे भी हैं जिनको भलाई तोड़ देती है। कभी हल्की हवा मजबूत डाली तोड़ देती है। और अंधेरे जब भी गफलत के जमाने में जिगर फैले, उन्हें इल्मो अमल की एक तजल्ली तोड़ देती है, उन्हें इल्मो अमल की एक तजल्ली तोड़ देती है। और सुनोगे तकब्बुर हो गया। अच्छा, वो भी सुनाऊंगा और वो भी सुनाऊंगा। असल में बहुत दिनों के बाद सुने। चलिए भाई पढ़े भाई पढ़े। वो सुना दीजिए। तकब्बुर हो गया उसको, तकब्बुर हो गया उसको अदावत पर उतर आया, तकब्बुर हो गया उसको अदावत पर उतर आया। वो मेरा भाई है लेकिन हिमाकत पर उतर आया। देखिए, शायर का यही ख्याल होता है कि वो ऐसी नसीहत आमेज गुफ्तगू करता है शायरी के पैरे में, शायरी के सांचे में, कि ये लोगों के लिए एक नसीहत है, एक बसीरत आमेज और बसीरत अफरोज ये पैगाम और ये मैसेज हर शायर की तरफ से होता है। तो मेरी आदत जरा गुलो बुलबुल की शायरी का जरा कम ही ख्याल है। तकब्बुर हो गया उसको अदावत पर उतर आया। वो मेरा भाई है लेकिन हिमाकत पर उतर आया। और नए घर में नई दुल्हन ने यूं फितने उठाए हैं, नए घर में नई दुल्हन ने यूं फितने उठाए हैं। जरा सी बात पे बेटा बगावत पर उतर आया। नए घर में नई दुल्हन ने यूं फितने उठाए हैं। जरा सी बात पे बेटा बगावत पर उतर आया। और खुदाया खैर हो, लगता है कोई चाल है उसकी, खुदाया खैर हो, लगता है कोई चाल है उसकी। मेरा दुश्मन अचानक क्यों मोहब्बत पर, खुदाया खैर हो, लगता है कोई चाल है उसकी। मेरा दुश्मन अचानक क्यों मोहब्बत पर उतर आया। और मेरे बेटे में भी मेरी तरह मुनसफ मिजाजी है, मेरे बेटे में भी मेरी तरह मुनसफ मिजाजी है। जहां मजलूम को देखा हिमायत पर उतर आया। बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे बेटे में भी मेरी तरह मुनसफ मिजाजी है।
جہاں مظلوم کو دیکھا حمایت پر اتر آیا، اور بہت شاطر ہے وہ لہجوں کی تبدیلی سے واقف ہے۔ کیا کہنا؟ بہت شاطر ہے وہ لہجوں کی تبدیلی سے واقف ہے، تمہیں دھوکا ہوا ہے وہ شرافت پر اتر آیا۔ تمہیں دھوکا ہوا ہے۔ واہ واہ واہ، بہت شاطر ہے وہ لہجوں کی تبدیلی سے واقف ہے، تمہیں دھوکا ہوا ہے وہ شرافت پر اتر آیا۔ اور شعر آخر ہے کہ میرا دعویٰ ہے اس کی سب خطائیں درگزر ہوں گی، خدا کے سامنے جو بھی ندامت پر اتر آیا۔ میرا دعویٰ ہے اس کی سب خطائیں درگزر ہوں گی، خدا کے سامنے جو بھی ندامت پر اتر آیا۔ تکبر ہو گیا اس کو، عداوت پر اتر آیا، وہ میرا بھائی ہے لیکن حماقت پر اتر آیا۔ جی بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ بس جی بھائی، تو آئیے دوستو، بہت شکریہ کہ آپ نے اس ناچیز کی